शाम को घर लौटता हूँ, थका हुआ, टूटा हुआ। पहले माँ दरवाजा खोलती थी, पानी देती थी, फिर धीरे से पूछती, थक गए हो बेटा? और मैं बिना देखे जवाब देता, हाँ माँ, पर रहने दो, मैं खुद कर लूंगा। अब दरवाजा खुद खोलता हूँ, पानी भी खुद लेता हूँ, पर उस एक सवाल की कमी हर दिन खलती है, माँ तू नहीं रही। पर तेरा वो सवाल, थक गए हो बेटा, हर शाम मेरी रूह में गूंजता है।